शलाकय चक्षुरुन्मिलितं येना तस्मै श्री गुरुवे नमः गुरुवे गौरचन्द्राय राधिकाय तदालय कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसादि गौर भक्तवृंद
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Sarvapratham, मैं मेरे गुरुपाद पद्म पूज्यपाद श्री श्रीमद् भक्ति वेदांत श्रीधर गोस्वामी महाराज के चरणों में अनंत कोटि दंडवत प्रणाम करता हूँ. तदुपरांत After that, I offer my obeisances under the lotus feet of Nitya Lila Pravishto Vishnupada Stotrashat Shri Shriman Bhakti Vedanta Srila Narayan Goswami Maharaj. By the mercy of Guru Varga, Guru Gauranga, the place where we bother, this place is Siddha Bakul. The name of this place is Siddha Bakul. Siddha Bakul, this name is after one tree. This is the tree, this Bakul tree. And this is not an ordinary tree. This is Siddha. Siddha means it has some power. What? Elegance. Yeah, elegant. This is full of elegance. That's why the name of this tree is Siddha Bakul. Haridas Thakur used to do bhajan here. He used to chant 3 lakhs Harinam daily. It takes almost 22 hours to complete 3 lakhs Harinam in a day. So this is very renowned place. Because Haridas Thakur, he is Namacharya and he used to stay here and he did lots of bhajan here. And Mahaprabhu used to live in Gambira. So whenever Mahaprabhu going to Jagannath Puri temple or ocean, in returning, Mahaprabhu always coming here to meet Haridas Thakur and giving him Jagannath Prasadam and Datun brush, neem, the branch of neem brush, always giving to Haridas Thakur. And Rupa Goswami also used to, whenever he is coming here in Puri, Rupa Goswami used to stay here with Haridas Thakur at this place only. So Gambira is nearby from here. So that's why Mahaprabhu gave his Parikar places nearby him. So this is the place of Haridas Thakur. So Rupa Goswami used to create so many beautiful shlokas for Mahaprabhu, for Radha, Krishna, so many beautiful shlokas Rupa Goswami used to create. But one day, Rupa Goswami has written one shloka. Once upon a time when Mahaprabhu was doing kirtan in the front of Jagannath Ji, in Jagannath Rath Yatra, he all of a sudden pronounced one ordinary, it's like local song or something. But nobody was able to understand that what Mahaprabhu is saying. Nobody was able to understand. But there was one person, there were two people there who were able to understand. One was Swarup Damodar. But Mahaprabhu was expecting the other than Swarup Damodar. Nobody is able to understand what exactly I'm saying. But Rupa Goswami was also there. He understood the mood of Mahaprabhu and he wrote one beautiful shloka for him. Huh? That what exactly the mood of Rath Yatra. Why Jagannath Ji is sitting on chariot and going where? Where is going? Gundicha Mandir. So what is the mood? What is the mood behind this pastime? Then he wrote one beautiful shloka. So what did he wrote? He wrote one shloka. Yama Krishna Priya So Yama Krishna Kurukshetra Militas Tataham Sa Radha Tada Idam Sangam Sukam Tathapi Anta Khelana Madhur Murli Panchama Jushe Mano Me Kalindri Pulinaya Vipanaya Sprahati Mano Sprahati. So he wrote this shloka. But how to offer this shloka to Mahaprabhu? So what he did? He wrote that shloka beautifully on leaf of palm tree. He wrote that shloka and because Mahaprabhu used to come here daily, so he put it on the gate of this Siddha Bakul, this place. So when Mahaprabhu was passing through from that place, he saw that what exactly written on that palm leaf. So he saw that, oh, there is some shloka written over there. And handwriting of Rupa Goswami is very beautiful. Rupa Goswami is full of beauty. Everything is beauty. His roop of everything. His roop of Radha, his roop of Radhaji, his roop of Krishna, his roop of all Guru Vargas, even his roop of Jagannath, Baldev, Subhadra, everyone, his roop of everything. That's why his handwriting is also very beautiful. So Mahaprabhu saw, not an ordinary person can write this kind of handwriting and this shloka. So Mahaprabhu read that shloka. Mahaprabhu was full of prem. Mahaprabhu was getting the waves of prem. That what exactly, this is my inner mood of my heart. How somebody can understood this? So Mahaprabhu was so amazed that who understood, who wrote this? Then Mahaprabhu asked that who wrote this?
Then somebody told that this is written by Roop Goswami. Mahaprabhu became so happy on Roop Goswami. But he asked Swarup Damodar, only you can understand my inner moods. How Roop Goswami is able to understand these things? Then Swarup Damodar said, Mahaprabhu, by your mercy only, Roop Goswami was able to understood this thing and wrote on this palm leaf. So this is very important place for all Gaudiya Vaishnav. And at this place only, when Roop Goswami wrote the name of the Mahima, the importance of Naam, Harinam, one shloka, Roop Goswami written over here only. So Roop Goswami used to stay at this place only. The importance of Harinam. So he wrote one beautiful shloka. Tunde tandemini tanu vitunute tunda vali labde karan karoda kadambini ghatiyate kane bhadebhyamsa. This kind of shloka. So when Mahaprabhu heard this shloka, he was so amazed that how beautiful shloka written by Roop Goswami. Then Mahaprabhu called everyone and said, see what Roop Goswami has written. The importance of Naam, Harinam. When everyone was sitting over there and Roop Goswami stood up and told that shloka. Everyone was so happy. Even Haridas Thakur, he is Namacharya. He is the most superior person. He is chanting Harinam. But when Haridas Thakur heard that shloka, he started dancing. Oh, what beautiful shloka written by Roop Goswami. Then Mahaprabhu asked everyone, you please give your mercy. Everyone, Swarup Damodar, Raramanand, every parikar of Mahaprabhu. Mahaprabhu asked everyone to give your mercy to Roop Goswami so that he can write more this kind of shlokas, more Mahima of Harinam and everything. So this is the place. And this is Siddh Bakul because this is Bhajan Kutir of Haridas Thakur. And also this is Bhajan place of Jagannath Das Babaji Maharaj. Jagannath Das Babaji Maharaj also did Bhajan here. And one day, at the time of Jagannath Rath Yatra, the one wheel of chariot got broke. So they were not able to make that chariot. They were not able to move the chariot because they need one wheel to move that chariot. So they were searching one tree that we should get some tree so that we can make one wheel and we can put it in chariot and we can move Jagannath forward. So they came here, they saw there was one big tree, this Siddh Bakul, this tree. So they came and decided that tomorrow we will cut this tree and we'll make wheel from here. So Jagannath Das Babaji Maharaj used to do bhajan here. When he heard that police or scenic of king will come and will cut this tree, and this is the bhajan place of Haridas Thakur, and Haridas Thakur is Namacharya in Gaudiya Sampradaya. He thought that if they will cut it, then every memory of this place will be lost. Jagannath Das Babaji Maharaj prayed to Lord, and Jagannath Babaji Maharaj is not an ordinary person. He is also Siddh Baba. Jagannath Baba is also Siddh Baba. Elegance. The elegant personality Jagannath Das Babaji Maharaj. So what he did, he prayed to Lord Jagannath. And what happened? Miracle happened. What happened? In night only, this tree became hollow. Tree is hollow. When next day, all police or what? Saniko kya bolin? Army. Soldiers. When the soldier of king came to cut the tree, they saw that this tree is empty. Even today, if you can see, abhi abhi dekhoge na, toh ped khokla hai. Even today, this tree is empty. So this is Siddh Bakul. Hollow. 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 This tree is hollow. Hollow. It's empty. Totally hollow tree. And it's a miracle that how this tree is surviving. It's a mystery. So this is very important place. And we came here under the guidance of Guru and Vaishnava. We are very fortunate that we are sitting here. Mahaprabhu came here. All parikar of Mahaprabhu came here. Roop Goswami stayed here. Haridas Thakur, when Haridas Thakur was trying to leave his body, he's doing his last pastime. He thought that if Mahaprabhu can come and by watching Mahaprabhu, I can leave my body. He just thought about it. And what Mahaprabhu? Mahaprabhu is Swayam Krishna. He knows everything. Mahaprabhu came here from Gambira with all his parikar. And by watching Mahaprabhu. This kind of character is similar to Bhishma Pitama. As Bhishma Pitama wished that I want to, this is Uttarayan and I want to leave my body. And at the time he is thinking Krishna is coming with all five Pandavas to meet Bhishma Pitama. And by watching Krishna, Bhishma Pitama left his body. Similarly, Haridas Thakur was praying to Mahaprabhu. Oh Mahaprabhu, if you can come, I want to leave this body. I cannot stay in separation with you.
If you leave the body before me, then how I will survive? I want to leave this body in front of you only. So Mahaprabhu came here with all Parikar, everyone was doing kirtan, and Haridas Thakur kept beautiful lotus feet of Mahaprabhu on his heart, on his chest, and by watching Mahaprabhu, he left his body. This is similar to Bhishma Pitama's character. So Haridas Thakur is mixture of two, is incarnation of two great personalities in previous history, Bhishma Pitama and Prahlad Maharaj. So, Brahma and Prahlad Maharaj. And character is similar to Bhishma Pitama. Three personalities. So this is the place we are here. We are very fortunate. Rest Gurudev will tell Harikatha about this place. I am putting here only. Vanchakalpatru Vyasya Kripa Sindhu Vayavacha Panitana Pavne Vyavishna Vyavarmana. Gaur Brahmanande. Hari Hari Gaur. Okay, nice Harikatha English? Yes. Yeah? Hari Bol, Hare Krishna. Bless. Bala Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama Rama. Jor se bolo. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama. हिंदी भाषी लोग सुन रहे कि नहीं? हम लोग गुरु वैष्णव के अनुगत्य में अभी जिस स्थान पर उपस्थित हुए हैं, ये स्थान का नाम सिद्ध वकुल है। जब श्री चैतन्य महाप्रभु नवद्वीप में रहते थे, श्री हरिदास ठाकुर वहां पर भी श्री महाप्रभु के साथ में रहे और उनकी सारे सेवा की। लेकिन महाप्रभु जब संन्यास लेकर के पुरी में आए, कद हरिदास ठाकुर भी उनका साथ साथ में हरिदास ठाकुर आए। महाप्रभु कहाँ रुके? बोले गंभीरा, अभी हम जाएंगे गंभीरा में। महाप्रभु रुके, जब वहीं पर रुके हरिदास ठाकुर, उन्होंने मुसलमान कुल में जन्म लिया। कौन सा कुल में? बोले मुसलमान कुल में। क्यों जन्म लिए? इसलिए पहले जीवन में ये ब्रह्मा थे, अब ब्रह्मा बन करके कृष्ण के बछड़े और कृष्ण की गैया को चोरी की। जब ब्रह्मा को पता चला ये कृष्ण कौन है, बोले ये भगवान, ये स्वयं भगवान, और हमने इनके बछड़े और गैया को हमने चोरी की, हमने बड़ी अपराध की। बोले प्रभु, उन्होंने बहुत कोशिश की ठाकुर जी को प्रसन्न करने के लिए, उन्होंने बड़ी बड़ी स्तुतियाँ की भगवान की, बड़ी बड़ी स्तुतियाँ की, लेकिन भगवान खुश नहीं हुए। लेकिन जब उन्होंने देखा अभी तक तो कृष्ण की महिमा को मैंने गाई, अभी तक तो कृष्ण भक्तों की महिमा को गा करके देखता हूँ, जब उन्होंने बोले अहो भाग्यम नंद गोप ब्रजो कसाम जन्मित्र परमानंदम पूर्ण ब्रह्म सनातनम, जब उन्होंने ब्रजवासियों का महिमा गाई ना, ये ब्रजवासियों ने ऐसे कौन सा महिमा, ऐसे कौन सा पुण्य की, कृष्ण कौन है? पूर्ण ब्रह्म और सनातन। लेकिन होते हुए भी उन्होंने क्या की, कहते उन्होंने सखाओं को सखा बन गए, उन्होंने मैया जसोदा की लाला बन गए, विश्व ब्रह्मांड को जो बांध करके रखे, लेकिन मैया जसोदा उनको भी बांध देती थी उखल में, हैं? तब फिर राधा रानी की चरण में कृष्ण कैसे झुक जाते। जब उन्होंने ब्रजवासियों को महिमा बोली, कृष्ण थोड़ी सी मुस्कुराए, फिर तो उनको पता चला कहाँ पर कृष्ण का कमजोर कहाँ पर है। कृष्ण शिक्षा देते हैं, अगर हमें कोई प्रसन्न करना चाहते हैं, अगर मेरे भक्तों का कोई प्रसन्न कर दे, मेरे भक्तों की कोई सेवा करे, उससे मैं अपने आप प्रसन्न हो जाता हूँ। फिर उन्होंने देखा कृष्ण तो खुश हुए, पूरा खुश नहीं, वो तिल से खुश नहीं। फिर सोचा कैसे इनको खुश करूँगा, इसलिए फिर उन्होंने अंतरद्वीप, जहाँ मायापुर नवद्वीप गए थे ना, जहाँ पर महाप्रभु का जन्म स्थान, वहीं पर ब्रह्मा जी तपस्या की। तपस्या करने पर भगवान कृष्ण उनको बोले, देखो कलयुग आने पर मैं सच्चिदानंद गौर हरि बन करके श्री नवद्वीप धाम में मैं जन्म ग्रहण करूंगा, हैं? इसलिए उन्होंने अपना अंदर की बात बताई, मैं कलयुग में श्री चैतन्य महाप्रभु का रूप में आऊंगा। फिर देखा ब्रह्मा जी, हैं? जब ये कलयुग में महाप्रभु रूप में आएंगे, राधा जी की भाव अंगकांति लेकर के, राधा रानी दयालु, राधा रानी बड़ी कृपालु, राधा रानी करुणा कुरुमयी करुणा हरित, राधा रानी करुणा की मूर्ति है।
इसलिए उन्होंने देखा अगर महाप्रभु का धाम में नवद्वीप धाम में अगर मैं जन्म ग्रहण करूं और महाप्रभु का परिकर श्री और मैं बड़े जाति में जन्म नहीं लूंगा। ब्रह्मा बहुत बड़ा पद है ना, ब्रह्मा साधारण पद नहीं, दुनिया की सृष्टि करने वाले। अभी वो सोच रहे हैं अगर अभी मैं बड़े कुल में जन्म ग्रहण नहीं करूंगा। बोले क्यों? बोले प्रभुता पाई का मदनाई। गोस्वामी जी कहते हैं ये जो पोस्ट है ना, ये पोस्ट बड़ा खतरा है। जिसको जितना ज्यादा बड़ा पोस्ट मिल जाए ना, अभिमान आ जाती है। बोले भैया अभी भगवान हमें ब्रह्मा बना दिया ना, इसलिए और हम ब्रह्मा बनकर नहीं आएंगे। अभी दूसरे जीवन में मुसलमान घर में जन्म लूंगा, मुसलमान घर में जन्म लूंगा। और मुसलमान को हम लोग घृणा करते हैं, खाने वाले गो मांस खाने वाले, इसलिए छोटे जाति में जन्म ग्रहण करूंगा। तो फिर मेरे अंदर में दीनहीन भावना आएगी, मेरे अंदर में दीनहीन भावना आएगी, फिर तो मैं खूब भजन करूंगा। इसलिए कहते हैं जाति कुल निरर्थक यहा बुझाई दे हरिदास जन्म लेने जबर भूले थे। उन्होंने मुसलमान घर में क्यों जन्म लिया, एक कारण ये है। बोले दूसरा कारण क्या है? बोले भगवान की भक्ति में कहते जात पात पूछ ना कोई, हरि का भजा सो हरि का हो। बोले भगवान की भक्ति में जात पात का कोई विचार नहीं, जय भजे सही बड़ा अभक्त ही निचार, जो भजन करता है वो बड़ा है। इसलिए ये चीज को समझाने के लिए फिर हरिदास ठाकुर श्री जवन कुल में आए और दीनहीन बन करके रहे, दीनहीन बन करके रहे। बोले दीन अधिक दया करने भगवान, दीनहीन व्यक्ति को प्रति भगवान की जल्दी कृपा होती है। और कुलीन पंडित बड़ा अभिमानी होती है, इनका भक्ति होना बड़ा कठिन है, हैं? इसलिए हरिदास ठाकुर जी क्या किए, महाप्रभु तो गंभीरा में रहे, अभी जहाँ जाएंगे हरिदास ठाकुर मेन रोड में बैठे रहे, मेन रोड में बैठे रहे, बैठ कर वहीं पर बैठे हुए। तब हरिदास ठाकुर बोले प्रभु मेरे को अब से ज्यादा दूर मत रखा करो, अब के पास में रखो, है आपका चरण में रखो। इसलिए महाप्रभु हरिदास ठाकुर को अभी जाएंगे दो कदम दूर, महाप्रभु जहाँ रहते थे उनको पास में उनको यहीं पर स्थान दिया, है एकदम। बोले पास में क्यों स्थान दिया, शिक्षा देते हैं वो दिन में 3-3 लाख हरि नाम करते थे, कितना लाख करते थे, बोलो हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम बोलो हरे कृष्णा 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 हरे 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 भगवान शिक्षा देते हैं जो हर समय हरि नाम करेगा ना। और भगवान का नाम कैसे, बोले हरि से बड़ा हरि का नाम, प्रभु से बड़ा प्रभु का नाम, अंत में निकला यह परिणाम, हरि से बड़ा हरि का नाम। ठाकुर जी शिक्षा देते हैं जो व्यक्ति हरि नाम करता है ना, मैं उसको पास में रहता हूँ, क्योंकि भगवान भगवान नाम में कोई फर्क नहीं। इसलिए उन्होंने अपना पास में स्थान दिए, हैं? पास में उन्होंने स्थान दिए। पर यहीं पर हरिदास ठाकुर रह करके, अभी सब पेड़ पौधा हो गया, दुकान मकान उस समय तो कुछ था नहीं, यहीं से उनको जगन्नाथ जी की जो चक्र है और जगन्नाथ जी का जो ध्वजा है ना, यहीं से दिखाई पड़ता है, यहीं से दिखाई पड़ता था। इसलिए यहीं पर बैठ करके हरिदास ठाकुर जगन्नाथ जी का ध्वजा को चक्र को दर्शन करते थे। और महाप्रभु क्या करते थे, जब जगन्नाथ मंदिर को रोज मंगल आरती में जाते थे, मंगल आरती दर्शन करके जगन्नाथ जी का प्रसाद लाते थे और लाकर क्या करते थे, हरिदास ठाकुर को रोज देते थे, रोज हरिदास ठाकुर को देते हैं। इसलिए महाप्रभु शिक्षा देते हैं भैया अगर मेरे हरि नाम करोगे ना, ये तो मुसलमान जाति में जगन्नाथ मंदिर में हिंदू के सिवाय और किसका प्रवेश नहीं है, मुसलमान का तो प्रवेश है ही नहीं, लेकिन हरि नाम करते हैं। महाप्रभु कौन है, ये सचल जगन्नाथ, जगन्नाथ मंदिर में अचल जगन्नाथ, ये सचल मतलब चलते हुए चलते फिरते भगवान हैं। इसलिए स्वयं महाप्रभु जी को रोज जगन्नाथ जी की प्रसाद देते थे, रोज ला करके शिक्षा देते हैं अगर हरि नाम करोगे ना तेरे लिए खाना पीना मैं जुगाऊंगा, तेरे लिए जगन्नाथ जी का प्रसाद रोज मैं तुमको वहां प्रसाद दूंगा अगर तुम हरिनाम करोगे तो, है। इसलिए जब माधवेंद्रपुरी हरिनाम कर रहे थे, किसने क्या किया, गोपाल ने क्या किया, दूध ला कर उनको दिया, दूध ला कर उनको पिलाए, है। इसलिए महाप्रभु रोज इनको प्रसाद देते थे यहीं पर जगन्नाथ। एक दिन जब पूरा वृद्ध हो गए और इनके शरीर चल नहीं रहा है,
अंतिम बिस्तर आपके ऊपर में लेटे हुए हैं, शरीर ही छोड़ने वाले हैं, महाप्रभु उनको प्रसाद लेकर के आए। बोले हरिदास प्रसाद लो। बोले प्रभु आज हम प्रसाद ग्रहण नहीं कर सकते। बोले क्यों? बोले आज मैंने जो 3 लाख हरिनाम करता था, आज मैंने 3 लाख हरिनाम अभी पूरी नहीं कर पाई। कितना नाम पूरी नहीं कर पाई? 3 लाख हरिनाम पूरी नहीं कर पाई, इसलिए आज मैं प्रसाद को ग्रहण नहीं करूंगा। जब बोले प्रसाद ग्रहण नहीं करूंगा, तब महाप्रभु बोले देखो सारा जीवन तुमने 3 लाख हरिनाम किया है, अभी तो वृद्ध हो गए, थोड़ा सा कम करो हरिनाम, थोड़ा कम करो, सारा जीवन 3 लाख काम किया। देखो उन्होंने कितने अच्छी बात बताई। बोले प्रभु शरीर मोर सुस्त है अशुस्त बुद्धिमान, मेरे शरीर चंगा है, शरीर तक कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मेरा बुद्धि और जो मन है ना, ये बीमारी बढ़ गया। ये हमें सिखा देते हैं, ये हमें सिखा देते हैं। क्या सिखा देते हैं? इसमें हमें शिक्षा क्या देते हैं? शिक्षा ये देते हैं भैया, नाम को ठीक से करनी चाहिए, हरि नाम को ठीक से हरि नाम करो। लेकिन वो तो उल्टा कह रहे हैं, शरीर मर सुस्त है, शरीर चंगा लेकिन अस्वस्थ बुद्धिमान। वो हमें शिक्षा दे रहे हैं, हमारा जो मन है ना, इतने दुष्ट ये मन है। अगर सिनेमा देखने के लिए जाओ समय 3 घंटा मूवी देखना, फाड़ फाड़ कर आग बैठ कर देखेंगे, है इसकी चुगली करो, घंटा घंटा बीत जाएगा। लेकिन जब बोलो हरिनाम करने के लिए, 1000 बहानाबाजी, ये रह गया, वो हो गया, वो काम नहीं हुआ, 1000 बहानाबाजी बना दो, सारे गंदे काम के लिए समय को निकाल देंगे। लेकिन भजन की बात बनाओ ना, ये मन इतने दुष्ट, इतने मन ये दुष्ट, केवल भजन के बाद में ये खाली बहाना बनाएगा, और किसी चीज में ये मन बहाना नहीं बनाते। गंदी चीज में तो पहले रेडी रहता है, गंदी चीज में पहले ये रेडी रहता है गंदा काम करने के लिए। लेकिन केवल भजन की बात बताओ ना, 1000 बहानाबाजी, ये हमें सिखा देते हैं, ये हमारे असुस्त बुद्धिमान। इसलिए प्रभुपाद कहते थे सवेरे उठो और अपना जूती लो और ये मन को ना 100 बार पीटो, ये मन को समझाओ, मन आज सारा दिन ठाकुर को हरिनाम करो, ठाकुर की सेवा करो, भगवान की भजन करो, भगवान की भक्ति करो, समय को उल्टा पुल्टा बात में बर्बाद मत करो, हैं? उल्टा पुल्टा बात में बर्बाद मत करो, भगवान की भजन करना, जुत्ती मारना मतलब ये है। इसलिए हरिदास ठाकुर शिक्षा क्या देते हैं, कुछ नियम रखो, कुछ हमें नियम रखनी चाहिए। क्या नियम रखनी चाहिए? ऐसे नहीं 1-2 बजे तक मूवी देखो, रात को मूवी देखो, टीवी देखो और उल्टा पुल्टा गंदी चीज देखो और सो जाओ, और सवेरे 8-9 बजे उठो और हाथ मुंह धोए, बस खाए और ऑफिस खाए और ऑफिस। बोले ऐसे नहीं करनी चाहिए, ठीक है ना? टाइम में सो जाओ, टाइम से सो जाओ, टाइम से उठो। गुरुदेव क्या करते थे जानते? गुरुदेव हमारे भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज की जय। गुरुदेव क्या करते थे? गुरुदेव ठीक समय पर सो जाएंगे और 3:30 बजे उठ जाएंगे। कितने बजे उठ जाएंगे? एकदम गुरुदेव 3:30 बजे गुरुदेव उठ जाएंगे। उठ करके हाथ मुंह धो देंगे, बस बैठ करके माला लेकर के हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम राम राम। बोले हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। गुरुदेव क्या करते थे? जब तक 1 लाख माला पूरी नहीं करते थे ना, गुरुदेव भोजन नहीं करते थे। 1 लाख माला करके गुरुदेव तभी भोजन करते थे, भोजन नहीं करते थे। फिर दिन भर और 1 लाख, दिन में 2 लाख हरिनाम माला गुरुदेव करते थे। दुनिया में गुरुदेव का नाम इतने क्यों? गुरुदेव का महिमा है, कारण है, कारण यही है। गुरुदेव क्या करते थे? 2-2 लाख हरिनाम और भक्ति भजन करते थे, तभी गुरुदेव का नाम सारा दुनिया में डंका बज रहा है, हैं? डंका बज रहा है। इसलिए हरिदास ठाकुर शिक्षा देते हैं, कुछ नियम रखो माला में, इतने कम से कम माला करके, हैं? इतना माला करके तब हम भोजन करेंगे, नहीं तो भोजन नहीं करेंगे, नहीं भोजन नहीं करेंगे। लेकिन हम लोग क्या कहते जानते हो? नहीं प्रसाद आ गया, प्रसाद प्रसाद को बोले प्राप्ति मात्र भक्तव्य। शास्त्र कहता है प्रसाद आते ही सम्मान करो, इसलिए पहले प्रसाद सम्मान है।
पहले प्रसाद लिखा, पहले प्रसाद शर्मा नहीं, पहले अपना हरि नाम, पहले अपना हरि नाम कुछ नियम रखो, इतने माला करके, इतने माला करके फिर हम हरि नाम पर भोजन प्रसाद पाएंगे, ठीक है ना। इसलिए हरिदास ठाकुर जी क्या बोले, बोले आज प्रसाद में ग्रहण नहीं कर सकता हूँ। बोले क्यों? बोले 3 लाख माला मेरी पूरी नहीं हुई। कितना लाख पूरी नहीं हुई? 3 लाख। हरिदास ठाकुर 3 लाख माला पूरी करके, भाई हम तो कम से कम 16 माला तो करे, इतना माला तो कम से कम करे, नहीं तो कुछ तो माला रखे, इतने माला करके भोजन करे कम से कुछ। देखो जब तक कोई तपस्या नहीं करोगे ना, जब तक हम तपस्या नहीं करेंगे जीवन में कुछ भी मिलने वाले नहीं। बोले खाएंगे पिएंगे मस्ती रहेंगे, ठाकुर का आरती में भी नहीं आएंगे, उस समय भी सोते रहेंगे सोते रहेंगे सवेरे। आप बोलेंगे हमारा नाम जगत में हो जाए, जगत में ऐसे भैया नहीं होएगा। इसलिए कुछ पाने के लिए कुछ चीज तुम्हें छोड़ना पड़ेगा, बगैर छोड़े कुछ नहीं मिलने वाले। लास्ट में जी लो गोल आलू मिलेगा, ठीक है ना। इसलिए क्या करो, भजन के लिए कुछ नियम रखो, कुछ नियम जरूर रखो, हैं जरूर कुछ हरिनाम के लिए कुछ नियम रखो। इसलिए तब उन्होंने महाप्रभु जब बोले हरिदास, इसलिए थोड़ा काम कर, तो महा हरिदास ठाकुर बोले प्रभु मैं चाहता हूँ आप जाने से पहले ना मैं अपना शरीर छोड़ दूं, मेरे अपना शरीर छोड़ दूं, तुम्हारी विरह को सहन कैसे करूंगा। महाप्रभु बोले देखो मेरे जितने लीला तुम लोग को ले करेगा, मैं लीला कर रहा हूँ, अगर तुम लोग चले जाओगे तो फिर लीला कैसे करूंगा। देखो हरिदास ठाकुर क्या सिखा देते, क्या सिखा देते, बोले प्रभु अगर पृथ्वी है, पृथ्वी से अगर एक चिट्टी चले जाए पृथ्वी का कोई हानि होगा है? पृथ्वी से अगर कोई चिट्टी चले जाए पृथ्वी का कोई हानि है? क्या उसी तरह तुम्हारा लीला में अनंत करोड़ों भक्त तुम्हारी लीला में मदद करने वाले। मैं चिट्टी जैसे हूँ, अगर एक चिट्टी चला गया तो क्या पृथ्वी का हानि होगी? कुछ हानि वाले बने तो कितने दिनता है, कितने दिनता इनके अंदर में। इसलिए हरिदास ठाकुर जो कहते ना त्रिनादपि सुनि चेन तररपि सही सुनना, ये जो श्लोक का जो वर्तमान स्वरूप श्री हरिदास ठाकुर इसलिए शिक्षा देते हैं, हमारी अंदर में दीनहीन भावना, सबसे हम छोटे, सब हमसे बड़े हम सबके छोटे हैं, सबसे छोटे हम ही हैं, सबसे बड़े सब दुनिया में सब बड़े, ये भावना हमारी अंदर में आनी चाहिए। यहीं पर अभी आप कथा सुन रहे थे, बोले प्रभु आपका चंद्र बदन दर्शन करते करते, आपका चरणों के हृदय में धारण करते करते, और अंतिम समय में श्री कृष्ण चैतन्य नाम उच्चारण करते करते शरीर छोड़ना चाहता हूँ। उनने सारा जीवन उन्होंने ये हरे कृष्ण महामंत्र को जप किया, लेकिन जो अंतिम समय में छोड़े शरीर कौन सा नाम लेकर के? बोले श्री कृष्ण चैतन्य नाम को लेकर के। एक दिन हमने श्री बामन गोस्वामी महाराज से पूछा है, बोले सारा जीवन उन्होंने हरे कृष्ण महामंत्र गाए, लेकिन अंतिम समय में उन्होंने कृष्ण चैतन्य नाम को क्यों ग्रहण किया? लास्ट में उन्होंने ये हरे कृष्ण महामंत्र क्यों नहीं बोले? कारण क्या? तब श्री बामन गोस्वामी महाराज बोले, उन्होंने 2-3 कारण बताए। पहला कारण बताए, जब तक श्री चैतन्य महाप्रभु का अनुगत नहीं करोगे ना तब तक राधा कृष्ण प्रेम में प्रवेश नहीं होगा, है? और जो चैतन्य महाप्रभु का नाम है, बोले कृष्ण नाम करे अपराध रे विचार, जो कृष्ण नाम ही अपराध का विचार करता है, लेकिन जो महाप्रभु नित्यानंद प्रभु का नाम ये अपराध का विचार नहीं करता है। कहते ये नाम लेते ही अपने आप हृदय गदगद हो जाता है, आंखों से आंसू की झरी बहने लग जाती है। और तृतीय जो कारण था, कहते अगर महाप्रभु का अनुगत्य में राधा कृष्ण की उपासना करेंगे तो अंतिम समय में हमें 2 धाम की प्राप्ति होगी, एक साथ में महाप्रभु का धाम और एक साथ में श्री गोलोक वृंदावन राधा कृष्ण का धाम, एक साथ में 2 धाम में हमें जुगल सरकार की हमें सेवा मिलेगा। इसलिए उन्होंने अंतिम समय में श्री कृष्ण चैतन्य नाम को उच्चारण करते करते उन्होंने अपना अंतिम शरीर को त्याग दी। जब त्याग दी उस समय कौन? सारे भक्त लोग आए, सारे भक्त लोग महाप्रभु के, सारे भक्त लोग कीर्तन कर रहे थे, कीर्तन करते कर रहे थे, उसी समय में उन्होंने अंतिम शरीर त्याग दी। और भगवान क्या किया, अपना गोद में यहीं से उठा करके लेकर गए। सवेरे सुन रहे थे ना, 2 व्यक्ति को गोद में उठाया, एक हरिदास ठाकुर और एक काजी हैं। इसलिए उन्होंने अपना गोद में यहीं से कीर्तन करते करते महाप्रभु भगवान स्वयं गोद में लेना कोई साधारण बात? ठाकुर जी हमें गोद में ले, ये कोई साधारण बात? शिक्षा देते हैं भैया अगर तुम हरिनाम करोगे ना
जीवन भर अगर हरि नाम करोगे अंतिम समय में मैं तुम्हें अपना गोद में ले जाऊंगा, मैं तुम्हें अपना गोद में तुम्हें उठा कर ले जाऊंगा। भगवान शिक्षा देते हैं और जाकर के हरिदास ठाकुर के समाधि में उन्होंने उनको वहीं पर समाधि अपना हाथों में दिए और इन्हीं के लिए उन्होंने क्या किया, फिर गए कहां पर, आनंद बाजार में जगन्नाथ जी का प्रसाद भक्त के लिए। भगवान भक्त क्या करते, भगवान का सेवा करता है। आज भगवान भक्त की सेवा कर रहे, भगवान स्वयं जाकर भी क्या मांग रहे, दो हरिदास ठाकुर का निर्जान हमें प्रसाद दो। और महाप्रभु केवल इतना नहीं, भक्त लोगों को बैठा है लाइन करके और महाप्रभु अपना हाथों से उठा कर रखते हैं। और महाप्रभु हाथ तो छोटा हाथ नहीं, एकदम ऐसे करके चावल उठा देते, मानो कहते एक साथ में तीन तीन व्यक्तियों का चावल महाप्रभु उठा करके थाली में तीन तीन व्यक्तियों का चावल रखते थे थाली में है, रख करके महाप्रभु सबको प्रसाद दिलाया। और अंतिम समय में महाप्रभु वरदान क्या दिया, बोले जो व्यक्ति हरिदास ठाकुर का तिरुभाव में उनको साथ में जो गए, लास्ट में उनकी समाधि में जो रेती दिया, अगर यहाँ तक भी केवल इनकी विरह महोत्सव में जब केवल प्रसाद सेवा किया, केवल ठाकुर जी की महाप्रसाद सेवा किया, मैं सबको मैं वरदान देता हूँ, सबको कृष्ण भक्ति मिलेगा, सबको कृष्ण प्रेम सबको मिलेगा। महापुरुष स्वयं कहते हैं सबको कृष्ण प्रेम की प्राप्ति होगी। इसलिए ये जो स्थान है ये हरिदास ठाकुर का भजन स्थान है। आप लोगों ने वो वृक्षों के बारे में सुना है, इस स्थान का नाम क्या, सिद्ध बकुल। क्या नाम है, सिद्ध बकुल। ये पेड़ बना कैसे, बोले जब महाप्रभु रोज जगन्नाथ जी की मंगला दर्शन करने जाते थे, जगन्नाथ जी को दांतुन करते हैं, जगन्नाथ जी को दांतुन करके वो जो दांतुन है कोई स्पेशल व्यक्ति को देते थे, सबको नहीं, जो कोई विशेष व्यक्ति हो ना श्रेष्ठ व्यक्ति को दांतुन देते थे। तब उन्होंने महाप्रभु को उन्होंने दांतुन दिया, तब महाप्रभु ने वो दांतुन लाए और ला करेंगे ना वो जो पेड़ है ना महाप्रभु अपना हाथ में गाड़ दिया है, ये बकुल का जो पेड़ अपना हाथ में गाड़ दिया, दांतुन ब्रश करते हैं वो दांतुन से ये वृक्ष हुआ है, ये दांतुन से ये वृक्ष हो गया, इसलिए इसका नाम सिद्ध बकुल। ये एक कारण दांतुन। दूसरा बात, अब जो श्रवण कर रहे थे जगन्नाथ जी रथ यात्रा का समय में कि पहिया टूट गई, राजा ने आदेश दिया कहीं भी पेड़ को काट कर ले आओ, देखा ये पेड़ तो बड़ा हरी भरी बड़े सुंदर है, बोले इसी पेड़ को काट कर ले जाएंगे। फिर जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज प्रार्थना किया, बोले प्रभु आपने ये वृक्ष लगाया और यहाँ पर हरिदास ठाकुर ने भजन किया, अगर इसको काट लेंगे आपका स्मृति खत्म हो जाएगी। इतने जब प्रार्थना किया ना सवेर आकर देखा खोखला, वो पेड़ का पेड़ खड़ा हुआ लेकिन खोखला, वो पेड़ खोखला हो गया, इसलिए इसको कहते सिद्ध बकुल। क्या नाम है, सिद्ध। इसीलिए सिद्ध, एक तो खोखला और एक महा जगन्नाथ के दांतुन और एक महाप्रभु लगाया, कितने इसकी महिमा। इसलिए अब देखना वो वृक्ष में सब रस्सी बांध कर गए, देखना रस्सी, उसमें रस्सी बांधा हुआ है ना, बोले क्यों, बोले ये वृक्ष कोई साधारण वृक्ष नहीं, ये वृक्ष इसलिए जिसको जो इच्छा है ना मांगो, जिसका बेटा बेटी की शादी नहीं हो रही है, जिसकी नौकरी चाकरी नहीं लग रही है, जिसकी बिजनेस सही नहीं चल रहा है, जिसको बेटा बेटी नहीं, जिनके घर में कोई समस्या हो, कोई दुख कष्ट हो घर में है, कोई भी चीज हो, वो वृक्ष से प्रार्थना करो, वृक्ष सारी इच्छा पूरी कर देती है, वो पेड़ सब इच्छा पूरी कर देती है। इसलिए उसमें देखो तो धागा बंधा हुआ ना, सब जो धागा बांध कर गए हैं सब ठाकुर क्या क्या इनकी सब इच्छा को उन्होंने पूरी कर देते हैं, इसलिए इसका नाम सिद्ध बकुल। लेकिन हम लोग तो ये चीज मांगेंगे नहीं, हम तो एक चीज मांगेंगे, हमारी महाप्रभु का चरण में भक्ति हो, गुरु वैष्णव का चरण में प्रेम हो, इनकी चरण में भक्ति, इनकी सेवा, बस यही सबसे बड़ी सिद्धि, यही सबसे बड़ी सिद्धि है। और यहीं पर श्री रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी भजन करते थे, यहीं पर उन्हें ललित माधव विदग्ध माधव नाटक को उन्होंने यहीं पर लिखा, जिसको सुन करके महाप्रभु इतने प्रेम में गदगद हो गए। जब उन्होंने उनका मंगलाचरण श्लोक सुना है ना, अनर्पित चरण चिराग करुणयावतीर्ण कलौ समर्पित उन्नत उज्जवल रसांश भक्तिजम, जब महाप्रभु ने यह श्लोक सुने इतने खुश हुए, इतने खुश हुए, मैं कौन महाप्रभु कौन, जगत में आए क्यों, जगत को उन्होंने दिया क्या है, एक श्लोक में महाप्रभु का सारे आने का कारण बताए। महाप्रभु इतने खुश हो गए, इतने प्रसन्न हो गए हरिदास ठाकुर के ऊपर में,
और जो श्लोक की जो नाम की महिमा सुन रहे थे ना, तुंडे तांडव निमित्तुते तुंडा बलिलब्ध कर्ण करो कडमिनी घटे थे करना बुधे वस्प्रिया, ये नाम की महिमा को सुनकर हरिदास ठाकुर नाचना शुरू कर दिए हैं, नाचना शुरू कर दिए। महाप्रभु देखे सुने, लेकिन तब भी उसका अपना हृदय में समा नहीं सके। फिर सारे भक्तों को लाए, सारे भक्तों को बुला करके लाए, बोले बोलो तो क्या श्लोक तुमने लिखा मंगलाचरण में, नाम की महिमा किया। मतलब महाप्रभु भगवान है, लेकिन वो भगवान ये श्लोक को देख करके बोले इतने खुश हो गए, इसलिए इनका नाम रूप। क्या नाम है? रूप। रूप मतलब क्या? महाप्रभु का मन की भाव का जो रूप है, महाप्रभु क्यों जगत में क्यों आए, क्या देने के लिए चाहते, इनका सबके रूप है। इसलिए बोले श्री चैतन्य मनभीष्टम स्थापितम जैन भूतले स्वयं रूप कदा मध्यम यदा तीस बदातिकम। नरोत्तम दास ठाकुर कहते महाप्रभु जगत में क्यों, किस लिए आए, उनकी मन की क्या इच्छा था, अगर इसको प्रकाश करने वाले कौन है? श्री रूप गोस्वामी। बोले श्री रूप गोस्वामी पाद की, बोले श्री सनातन गोस्वामी की, बोले श्री हरिदास ठाकुर की, बोले श्री सचिनंदन गौर हरि की, सपरिकर चैतन्य महाप्रभु की। इसलिए जो स्थान है ना, बहुत पवित्र स्थान, बहुत पवित्र स्थान, यहाँ पर सारे भक्तों का लीला स्थली और उनकी चरण धूलि यहाँ पर पड़ा हुआ। कहते उनका चरण धूलि यहाँ पर पड़ी हुई, इसलिए यहाँ पर प्रार्थना करो, चरण धूलि भक्तों का लोग प्रार्थना करो, एक दिन हमारी इच्छा पूरी हो, एक दिन हमारी इच्छा पूरी हो। ठीक है, निताई गौर ब्रह्मानंद हरि हरि।